नमस्कार दर्शक बंधु आजिकार टॉपिक होची बैटरी रिप्लेसमेंट। बैटरी रिप्लेसमेंट तार वार्डटा कौन केमती करा कौन प्रोसीजर अच्छी सब किसी डिटेल्स आपको वीडियो जनईदेवी। फास्ट ऑफ ऑल बैटरी रिप्लेसमेंट कहीं करेंगे देखो बहुत सारा कंडीशन अच्छी जो थी कि मुझे डायरेक्टली कहीदे कस्टमर को बैटरी रिप्लेसमेंट करमती एग्जांपल एबेका जो सिचुएसन अच्छी जो वीडियो देखा जो कस्टमर मो पाक बैटरी नहीं आसिले इश्यू था गोटे किलोमीटर 2 किलोमीटर जाऊँगी जल्दी चार्ज हो जल्दी डिस्चार्ज हो फास्ट कस्टमर को पचारे वोल्टेज एंड एम्पियर देन पचारे के 1000 किलोमीटर चलाई सारी कस्टमर मत कहले 7 ରୁ 8000 किलोमीटर चलाई 14 वोल्ट 28 एच बैटरी अच्छी तो मुझे 7 ରୁ 8000 शुणिली मुझे कहली ओके बहुत गुड कंडीशन थी मे बी कंपनी वारंटी दौन से चेंज होते कस्टमर कहले धीरे धीरे कहले कि ना ना मुझे सेकेंड हैंड किनी तो मुझे पचारि फास्ट हैंड जी ऑनर कि फास्ट ऑनर कि सी के किलोमीटर चलाई कहले से तो मुझे जानी बट मुझे किनला 7 ରୁ 8000 किलोमीटर चलाई ओके तो फास्ट ऑफ जो आम बैटरी को पूरा फुल्ली जो डिसमेंटल कलु तो देखिले आप देखिपे बहुत सारा बैटरी क्रॉस मार्ची तो मानला मल्टीपल बैटरी ए डैमेज अच्छी जोटा कि आउटपुट ना जीरो आउटपुट अच्छी देन जो मत डाउट है मुझे कहली ना जदि एत मल्टीपल माने बैटरी जदि खराब आसुची मत गोटे सिंगल सेल काढ़ी मुझे कैपेसिटी टेस्ट कराए देखे केते एच आसुची देन जो फाइनाली मुझे कैपेसिटी टेस्ट करेली बहुत कम आसला से आगू जापर मत सिंगल सेल कैपेसिटी आसला 1.7 एच देन मुझे मल्टीप्लाई कली एति सेल बाहर कर सारापर मैनेज कर सारापर जो मल्टीप्लाई कली तो टोटाल काउंट मिलला 13 एच बैटरी 28 एच बैटरी जदि 13 एच आसूसी वन टाइप ऑफ वर्स कंडीशन तापर आउ किसी पारे तार किसी सॉल्यूशन ही नहीं तो लास्ट सॉल्यूशन होची आपनको बैटरी रिप्लेसमेंट करने पड़ो एग्जांपल मुझे देखीदेली कि एथे 13 एच आसूसी एथे काम करी किसी लाभ ना आपको किसी प्रॉफिटेबल ना आपको देदेली रिटर्न आप ना ना मुझे लास्ट आउ जन पाखे ट्राए करनेबी फिर भी किसी फायदा हेनी रिजन हूँ बैटरी वान्स कैपेसिटी सरी सारा आप किसी करें तार किसी सॉल्यूशन ही ना कौन क्या पाखे किसी इंस्ट्रूमेंट ना या किसी मेसिनरी ना आप बैटरी को एज को बढ़े दे हम या न्यू टाइप करी हम ओनली रिप्लेसमेंट माने आप पुराना बैटरी टोटाल बाहर जीवो नुआ बैटरी सब लगी से बहुत पैसा कमी भी जाए जिते बड़ बैटरी हुए लाइक दैट जिते क्वांटिटी बढ़ो बैटरी से आपंकर डिस्काउंट बहुत अधिका मिले लाइक दैट आप 48 एच 26 एम्पियर बैटरी अच्छी से आम कस्टमर पाखे 72 वोल्ट 30 एच बैटरी अच्छी ताले 72 वोल्ट 30 एच जो बैटरी कैरी कर जो कस्टमर ताको बेसी बेनिफिट मिले बैटरी रिप्लेसमेंट बेले जो स्मॉल बैटरी थाए स्मॉल साइज बैटरी थाए रिप्लेसमेंट जो परसेंटेज थाए जो कस्टिंग थाए टी कम आसे एग्जांपल जो देवी गोटे 48 वोल्ट 26 एच बैटरी रिप्लेसमेंट कस्ट जदि नुआ बैटरी 30% रिड्यूस हुए सेम टाइप ऑफ 72 वोल्ट जो 30 एच बैटरी अच्छी रिप्लेसमेंट कस्ट एप्रोक्सीमेटली 40 ରୁ 45% रिड्यूस हो जाए। नेक्स्ट ये बैटरी पर ध्यान दिंतु आप गोटे इश्यू कहि बहुत सारा कस्टमर फोन करती जो कहती मो बैटरी मुझे खोली देखिली सबूर ओके अच्छी फिर भी मोर 1 किलोमीटर आसूसी देखो गोटे रोरे जिते 10टा बैटरी 9टा बैटरी भी खराब थी गोटे बैटरी जब भल थाए देन से भी आपंकर 4 पॉइंट समथिंग देखेबो आपन लगे जे बैटरी ओके अच्छी बट कंप्लीट बैटरी जिते पर्यंत आप न काढ़े से पर्यंत आप जापर जे गोटे रोरे या गोटे कलम जो पैरेलल कनेक्शन अच्छी से केतरा बैटरी डैमेज अच्छी या टोटाल कंप्लीट से जो पैकेट अच्छी भितर कंप्लीटली केतरा सेल डैमेज अच्छी आप जिते पर्यंत वन साइड कंप्लीटली न खोलिए जानीपारे सो आप ओवरऑली ऊपर मापिकी आपड़ केबे भी डिसाइड करें जेकोसी बैटरी आसिले भी काम होगापी निजे जदि खोलुंट ओवरऑली आप ऊपर खाली जस्ट मल्टीमीटर मापी केबे भी जानी परिबेन जे आपन बैटरी कंडीशन ओके अच्छी कि नहीं से जानवर 2टा 3टा रीजन अच्छी आपन को ओपनली बैलेंस लगे टेस्ट करने पड़ो थे बैलेंसिंग करके देन लोड टेस्ट करके टेस्ट करने पड़ो केते एच आसूसी जदि न आसला परफेक्ट एज देन आपन कंप्लीटली सेल खोलिक देखा पड़ो आपन केतरा बैटरी डैमेज अच्छी देन तापर भी आपनकर आसे केते वर्ष सेल अच्छी केते यूज होती से अनुसार भी डिसाइड गोटे करा जाए जो ओवरऑल डिसाइड करा जाए से बैटरी काम करा दरकार कि नहीं ओके सेम ए कस्टमर को आसवा जिते मुझे कहली कि बहुत सारा बैटरी डैमेज अच्छी तो रिप्लेसमेंट कस्ट या पड़ो बॉक्स सेम रपर बीएमएस सेम बीएमएस में बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम जो सर्किट बोर्डर हो सेम बाकी ओवरऑल सब जिन सेम ओनली आपंकर जो इंटरनल बैटरी अच्छी रिप्लेसमेंट हो कस्ट पड़ो कस्टिंग बहुत सारा सब बैटरी डिफरेंट डिफरेंट कस्ट आसे
तो सेटा आपन कॉल कले ही जणाई पारिबे। जदि आपन 3 वर्ष हो सारी बैटेरी माइलेज कमी सारी डेफिनेटली आपन माने रिप्लेस ही करांतु। जदि आपन चलेबार अछि फ्यूचर सेम गाड़ी को रिप्लेस करांतु, नले अदर ऑप्शन किछ नाही। आपन जदि कहबे मु रिपेयर करी करी घिसापिटा ताको चलेबा को ट्राई करिवे हबो नाही, कारण जन गोटे गोटे बैटेरी तार कैपेसिटी थाए से कैपेसिटी सरी सारा पर ताको जत्ते भी आमे ताको रिपेयर करिबा जहाँ भी किसी एडिशनल ऐड करिबा से ताको केबे भी लाइफ रे केबे परफेक्ट हे परिबोनी। तार सिंपल गोटे ही सॉल्यूशन अछि का कोन रिप्लेस करियार अछि आ नुवा बैटरी आपन यूज करिवे। आपन को सेटा कंडीशन अछि, आपन पाखरे जदि पैसा अछि सेम पैसा आपन नुवा बैटरी किनंतु। जदि आपन रिप्लेस करिया पय चाहू रिप्लेस करंतु, सेटा आपन ऊपर डिसीजन आपन कोडा चाहउछंती। एंड लास्ट रे एबेका टाइम रे मैक्सिमम ओकिनावा बैटरी रिप्लेसमेंट पे आसुची। रीजन होची फास्ट ऑफ ऑल ओकिनावा बैटरी जो ओकिनावा जो कंपनी अछि 3-4 वर्ष पूर्व से बहुत सारा गाड़ी सेल कर सारची ओडिसा ऊपर तांको रिप्लेसमेंट बैटरी गुडा बेसी आसे। देन बाकी जो रेस्ट ऑफ कंपनी अछंती से माने 1 ईयर पर कि 1.5 वर्ष पर से माने को स्टार्ट हैला सेलिंग वगैरह। या एबेका टाइम जदी आपण देखिबे ओला या बाकी सब कंपनी बाजार जति अछि से माने एबे रिसेंटली ही 1 ईयर भीतर तांकर बहुत सारा बिक्री हेछि। तो से माने को रिप्लेसमेंट टाइमिंग आ अच्छी 2-3 वर्ष या 4 वर्ष पर से आसो। तो एबे मेनली ओकिनावा बैटरी आसुची। जदि मो वीडियो आपण मानको पसंद आसुची ताले लाइक करंतु, शेयर करंतु, सब्सक्राइब करंतु। वीडियो शेष पर्यंत देखा पे आपण मानको बहुत बहुत धन्यवाद।